यार थार आप खरीदते हो 15 लाख में, और 15 लाख की होने के बावजूद भी इस पे डीफोगर दिया जाता है, बट बैक शीशे पे ना वाइपर नहीं है। तो 15 लाख में अगर आपने खरीदा और बैक पे आपको वाइपर नहीं मिला और आप ऑफ रोडिंग करते हुए जा रहे हो, तो आप क्या देखोगे पीछे? कुछ भी नहीं दिखेगा। मतलब कंपनियां ना जब गाड़ी बनाती हैं तो ये नहीं सोचती कि उसका यूज क्या है। आप ऑफ रोडिंग के लिए गाड़ी बना रहे हो और ऑफ रोडिंग का फीचर ही उसमें नहीं दे रहे हो, तो आप एक चीज मान के चलो कि जो छोटी गाड़ियां हैं जिसमें बैक वाइपर दिया जाता है 7 से 8 लाख की रेंज में, तो वो ज्यादा बेटर होता है।